भाई मैं तुम्हें अपनी ताकत दिखा दूं, आप मेरी शक्ति देखेंगे, फिर देखो। एक बार मैं ऑर्डर पहुंचा, एक बार हम इस चयनकर्ता शक्ति को नष्ट कर दें। हा हा हा, ये आइसक्रीम खानी चाहिए। यह मीना राजू है जो आपके लिए आइसक्रीम लाने आई है। राजू तुम नाव खाओ। भाई तुम मूर्ख हो, अम्मू का कहना है कि अजनबियों की दी हुई कोई भी चीज न खाएं। मीना डरो मत, मैं यह आइसक्रीम गेम नहीं खेलूंगा। भाई आप गुरु की अवज्ञा नहीं कर सकते, आइसक्रीम बहुत मजेदार है। इस बार मैं तुम्हें अपने घर ले चलूंगा, फिर आप हमें नाइट असेसमेंट ले लीजिए। हाँ हम मूल्यांकन करता हैं। जाओ यहाँ से, मेरी शक्ति देखो, आपकी शक्ति और कुछ नहीं करेगी। तुम मेरे साथ चलो। मीना को क्या दिक्कत है, मेरे भाई को राक्षस ले गया है।